है, जिसे लोग असर करने वाला मंत्र कहते हैं अगर इंसान इस मंत्र को सिर्फ एक मिनट सिर्फ जाप करता है तो उसकी आदम धीरे धीरे खत्म होने लगती है नज़र हो चिंता हो रुकावट हो या फिर बुरी ताकत हो पीर जी की उस पर मेर बरसने लगती है उससे पहले ये समझना जरूरी है कि पीर जी को दांतों का दांत इसलिए किया जाता है भी बख्शीश दे देते हैं उनका मंत्र बहुत ही पवित्र है प्रचिन् है लख पीर मदद करो इन बार धीरे धीरे बोलो इस मंत्र का मतलब है ये लख पीर जी पीर जी हम पर अपनी मेहर बरसाओ हमारी मदद करो ये एक ऐसा मंत्र है जो सिद्ध लख पीर जी तक पहुंचता है आज हम बात करते हैं मंत्र को कैसे जपना है रोज़ सुबह या शाम आठ बार जाप करना है इस मंत्र का समय सबसे उत्तम माना जाता है आप मंत्र जाप कर रहे हो तो जी का दिल से नाम लो पर जाप करना है वहाँ पर पूरी शांति होनी चाहिए और मोबाइल बंद होना चाहिए टी वी वाइब्रेशन बहुत पावरफुल होती है तो ये इस मंत्र को धीरे धीरे बोलो और एक ही सांस में बोलो और नेगेटिविटी महसूस हो किसी ने नज़र दी रुकावट आ रही हो तो आप सिर्फ मिनट से भी इक्की बार मंत्र जाप कर सकते हो इस मंत्र का असर तुरंत महसूस होता है ये अब कुछ इस मंत्र के फायदों बारे में समझते हैं दर्द दूर होता है मन अच्छा चान, शांत होता है की नेगेटिविटी दूर होती है का प्रभाव दूर होता है रुकावट और परेशानियाँ धीरे धीरे घटने लगती हैं डर और भूर भूत प्रेत का असर दूर हो जाता है और और सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये मंत्र हर धर्म के लोग जपते हैं पीर जी किसी एक धर्म के नहीं हैं इंसानियत के पीर हैं अब मैं आपको छोटी सी कहानी सुनाता हूँ जो पंजाब के एक ऐसे परिवार की है जीव सी आवा रहती थी वाजें आती थी और बच्चा जीखने लगता था डॉक्टर ने का सब नॉर्मल है लेकिन प्रॉब्लम रुकी नहीं उसके बाद एक बुजुर्ग ने उनको लख दत्त पीर जी का एक मंत्र दिया तरह या लख दत्त पीर जी मदद करो उन्होंने सिर्फ सात दिन तक रात को बच्चे के सराहने बैठ बैठ 108 बार मंत्र जपना शुरू कर दिया कि हवा बदलने लगी बच्चे का डर खत्म होने लगा बच्चा शांत होने लगा परिवार बार को लगा कि उनके घर पर कोई पहरा दे रहा है दोस्तों यही होता है पीर जी के सच्चे मंत्र का असर दोस्तों आप भी अगर चाहते हो कि लख तपीर जी की मेरा पर भी बनी रहे कमेंट में लिखो या लख तपीर मदद इस मंत्र को सिर्फ आप एक मिनट भी जाप लोगे तो, तो खुद बदलाव महसूस करोगे आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करो और चैनल को जय पाँच सौ पचवंजा को सब्सक्राइब करना ना ये पीर जी सब को खुश रखें तलाख पीर जी की